हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 8 5G के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट फिंगरप्रिंट लॉक। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक को सेट करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिर तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए आप पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए थर्ड ऑप्शन दिया आता है फिंगरप्रिंट लॉक वाला। तो आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा जो आपने होम स्क्रीन में सेट किया हुआ है। एंड यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी एक वन फिंगरप्रिंट को पहले से ही ऐड करके रखा है। आप जैसे अपने फ़ोन में देखिए ऐड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक सेट हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।